टाटा 200 मशीन है जी अपनी। पाइपलाइन का काम है यहाँ पे रेवाड़ी बाईपास पे, सन सिटी के पास। ये पाइपलाइन का वर्क हो रहा है रेवाड़ी बाईपास पे। सीवर की जो पाइपलाइन होती है वो। ये मशीन है अपनी टाटा 200। वो रेड ना ब्लू टी शर्ट ब्लू पैंट में वो है इंजीनियर। पाइपलाइन का पूरा काम है, पूरा 1 किलोमीटर का। बीस फुट पे पाइपलाइन है ये, 20 फुट नीचे। बस बस बस। पट्टा ना निकाले को आगे ले लो।
गरम हवा फेंके भाई, बहुत गरम हवा फेंक रही है। वो बिजार कालो मोड़ी हो, कालो बिजार, देसी भाषा में बिजार है वो। ये मसाला है जी, इसके बकेट के अंदर मसाला।